अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब फैमिली। उम्मीद करता हूँ आप अल्लाह ताला के फजल करम से बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। तो अपनी वीडियो के आगाज़ में मैं बस यही रिक्वेस्ट करूँगा कि जिन लोगों ने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को जल्दी जल्दी सब्सक्राइब कर लें। एक्चुअली आज सुबह से मैं ब्लॉग नहीं बना सका। एक्चुअली इट इज़ रेन आउट देयर सिंस मॉर्निंग। तो मेरा सडनली ये चार्जर ख़राब हो गया, तो अभी मुझे जाना पड़ रहा है। यू नो ब्रिंगिंग चार्ज इज़ वेरी नेसेसरी। तो अभी मैं जा रहा हूँ चार्जर लेने। तो चलते हैं, चार्जर लेके आते हैं अभी अभी अभी। देखिए बारिश हो रही है, सुबह से ही हो रही है। इतना प्यारा मौसम बना हुआ है ना। चलो बारिश तो हो रही है लेकिन सर्दी नहीं है, मतलब जिस तरह होनी चाहिए उस तरह नहीं है। एक अच्छा मौसम है, वॉक करने का भी मज़ा आ रहा है। तो 12 नंबर चल के पहले नंबर पे चार्जर केबल देख लूँ, चार्जर केबल। तो बाकी देखते हैं फिर क्या करते हैं। यहाँ पे देखते हैं केबल और फिर लेके चलते हैं इंशाल्लाह घर। तो ये रही चार्जर केबल गाइस। तो ये देखिए यूट्यूब फैमिली, ये मैंने अपना चार्जर केबल और ये एक हैंड फ्री खरीदी है। ये मुझे बड़ी पसंद है ये वाली। तो प्यारे यूट्यूब फैमिली, अभी मैंने चार्जर वगैरह चार्जिंग केबल तो ख़रीद ली है और अभी तो वालमार्ट तक जाना है क्योंकि वहाँ से कोक की बोतलें ख़रीदनी है और वो ख़त्म थी घर में। ये देखिए बारिश मुसलसल ही हो रही है, मौसम बहुत प्यारा बना हुआ है। ये है कि सर्दी नहीं है, सर्दी लेकिन बन जाएगी अब कुछ दिन तक सर्दी। ये देखिएगा, ये तैयारियां हो रही हैं उसकी क्रिसमस की फेस्टिवल से। ये सारी क्रिसमस की तैयारियां हैं और मुझे ख़रीदनी इस वक्त कोक की बोतलें। ये रही कोक की बोतलें। ये देखिए गाइस, ये शेविंग मशीन है, क्रिसमस की वजह से काफ़ी ऑफ किया है इस पर। पहले 64.97 इसका रेट था लेकिन अब $49.98 है सिर्फ।
बिल्कुल इसी तरह ये भी देखिए, ये ऑलरेडी मेरे पास हैं, ये वाली, ये वाली। और ये देखिए कितने खूबसूरत बुके हैं अपने प्यारों को तोहफा देने के लिए। और यहाँ पे देखिए गाइस, ये सारी तैयारियाँ, जैसा कि आपको पता है क्रिसमस आने वाला है, सारी की सारी तैयारियाँ। और यहाँ पे देखिए ये बिल्कुल ओरिजिनल ही लग रहा है। ये सांता क्लॉज जो ये वाली शेप जो बनाई है, ये बिल्कुल ओरिजिनल लग रही है मुझे। मतलब बड़ा, जब मैं देख रहा था तो मुझे बहुत ही देख के ये प्यारा लगा। और जैसा कि अभी मैं बता रहा था कि ये सारी की सारी तैयारियाँ, आपको पता है कि ये क्रिसमस के लिए हैं। और ये कोई छोटा, कोई बड़ा, कोई मीडियम, इस तरह हर साइज़ में सांता क्लॉज। और ये सारे के सारे, ये देखिए कितनी खूबसूरती से सारी हर चीज़ को सजाया गया है। हाँ, यहाँ पे देखिए, जैसा कि आपको पता है क्रिसमस एक वर्ल्ड वाइड त्यौहार है और बहुत बड़ा त्यौहार है ये वाला। और इसको बड़ा ज़िंदा दिली के साथ मनाया जाता है। और इसकी तैयारियों में कोई कसर नहीं छोड़ी जाती, बड़ी भरपूर तरीके से इसकी तैयारियां की जाती हैं। ये देखिए गाइस, ब्यूटीफुल ऑर्नामेंट्स। ये सारी की सारी जितनी भी ऑर्नामेंट्स हैं, दिस इज़ ऑल अबाउट क्रिसमस। हर चीज़ को बड़े बेहतर अंदाज में सजाया गया है और रखा गया है, देखिए। और हर चीज़ अपनी अपनी जगह बहुत ही खूबसूरत लग रही है। वेल प्लान, सुपर्बली हर चीज़ को सजाया गया है। ये देखिए ये कितना खूबसूरत है। और यहाँ पे मैं पेमेंट कर रहा हूँ जो बोतलें मैंने ख़रीदी। तो ये था आज का गाइस व्लॉग। एक्चुअली जैसा कि आपको पता है कि सुबह से, अभी मैंने बताया सुबह से बारिश हो रही है। बारिश में कोई बाहर जाके वीडियो नहीं बना सका, लेकिन सडनली शाम को मेरा चार्जर ख़राब हो गया जिसकी वजह से जाना पड़ा। आपको पता है ये ज़रूरी है
क्योंकि फिर मोबाइल नहीं चार्ज होगा तो सारा प्रोसेस रुक जाएगा। आजकल आपको पता बहुत सारे काम जो है ना ऑनलाइन करने होते हैं। खैर, तो जाते जाते बस मैं यही कहूँगा, वीडियो को लाइक किया करें, शेयर किया करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।